हमने आज लेमन जिंजर ग्रीन टी खुद घर पे बनाई है। और हमने कैसे बनाई है, 2 कप पानी लिया है और छोटा सा अदरक का टुकड़ा लिया है, उसको बॉईल किया है। बॉईल करने के बाद जब ये पानी थोड़ा सा ठंडा हो गया, उसके बाद हमने लेमन की फ्यू ड्रॉप्स ऑफ लेमन डाली है और हनी डाली है। क्योंकि रात को मेरा बेटा छींक रहा था, स्नीजिंग कर रहा था, उसको थोड़ा सा कोल्ड था, और आज हम सुबह सुबह ये वाली जिंजर टी पियेंगे। चीयर्स टू ऑल ऑफ यू। आपको अपने बच्चों को ऐसे ही अच्छी हेल्दी रेमेडीज बतानी है, और अब इसका जुकाम विदाउट एनी मेडिसिन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। सो आप भी अपने बच्चों को ये पिलाने की, सुबह सुबह पिलाने की आदत डालें, खुद भी हेल्दी रहें और अपने घर के बच्चों को भी हेल्दी रखें। सो ऐसे ही छोटे छोटे टिप्स के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए।